तो सबसे पहले आपको सूजी ले लेनी है और सूजी को अच्छे से छान लेना है छन्नी में। देख लीजिए सूजी है ये, इसको इस प्रकार से आपको छन्नी में डालना है और अब आपको इसमें थोड़ी सी दही डाल देनी है और थोड़ा सा पानी डाल देना है। तो अब आपको अच्छे से चम्मच से चलाना है और इसको फेंटना है। इसकी एक थिक लेयर बन जानी चाहिए। तो देख सकते हैं ऐसे पानी डाल के आपको चलाते रहना है चम्मच से। अब आपको करना क्या है, इसको थोड़ी देर ढक के रख देना है, लगभग आधा घंटा। उसके बाद इसको ढक्कन हटाना है और नमक डालना है, थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल देना है, अब थोड़ा सा पानी डाल देना है। अब इसको अच्छे से चलाना है। देख सकते हैं आप ऐसे ही करके आपको चलाना है अच्छे से और इसका जो पेस्ट है वो थोड़ा पतला कर देना है। अब आपको एक प्लेट ले लेनी है, प्लेट में डाल दीजिए थोड़ा सा घी या तेल, ताकि जो हमारी इडली है जब हम इसे बॉईल करें तो ये प्लेट में चिपके ना। तो हमने घी पूरी प्लेट में देख सकते हैं कर दिया है। अब पेस्ट में जो है हम थोड़ा सा इनो और पानी डालेंगे और ये फूलेगा, इसलिए देख सकते हैं अच्छे से चम्मच से चला लीजिए। ऐसे आपको करना है, अच्छे से चम्मच से चला लीजिएगा। अब ले लेनी है हमें प्लेट जिसमें हमने घी लगा दिया था। तो अब इसको पूरी प्लेट के ऊपर फैला देना है कुछ इस प्रकार से और पूरी प्लेट के कोनों तक इसको फैला देना है। अब आपको कढ़ाई ले लेनी है और उसमें स्टैंड लगा देना है और गर्म पानी उबलने देना है। अब सिंपली प्लेट आपको इस प्रकार ऊपर रख देनी है। हमारे पास देख सकते हैं, अब आपको ऊपर से इसे ढक के रख देना है और उबालना है। तो आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसी हो गई है भाप लगने के बाद, और इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं। हम इसको रेक्टेंगल शेप दे रहे हैं, रेक्टेंगल और स्क्वायर। तो यहाँ पर हमारी इडली जो है वो बन के तैयार है। कमेंट में बताएं कैसी लगी।